सर्दियों के मौसम में गर्मा गर्म चाय का तो मजा ही कुछ और है। और अगर आप इस तरीके से मसाले वाली चाय बनाओगे तो हर बार आप इसी तरीके से चाय बनाना पसंद करोगे। चाय का असली मजा तो कुल्हड़ में ही आता है। तो आज मैं आपके लिए स्पेशल चाय की रेसिपी लेकर आई हूँ। तो चलिए इस मजेदार सी रेसिपी को शुरू करते हैं। नमस्कार, मैं हूँ शारदा शर्मा। स्वागत है आपका हमारे चैनल मेरी मम्मी की रेसिपीज में। तो सबसे पहले हम चाय का मसाला तैयार करेंगे। उसके लिए हमने एक छोटी चम्मच सौंफ ले ली है, 2 छोटे टुकड़े दालचीनी के ले लिए हैं, 3 से 4 इलायची और काली मिर्ची ले ली है, 7-8 लौंग और 1 चम्मच सौंठ का पाउडर ले लिया है। अगर आपके पास ये नहीं है तो आप अदरक भी ले सकते हो और अदरक को ग्रेट करके यूज कर सकते हो। तो अब हम इन सभी चीजों को हल्का सा क्रश कर देंगे। एक चीज हमें याद रखनी है कि दालचीनी हमें थोड़ी कम ही लेनी है, ना सिर्फ चाय में दालचीनी का ही फ्लेवर आएगा। तो इलायची थोड़ी ज्यादा ले और दालचीनी कम। और ये हम बाकी का मसाला जिंजर पाउडर में मिला देंगे। ये देखिए, इस तरीके से हमारा चाय का मसाला रेडी हो चुका है। आप इसको ज्यादा क्वांटिटी में भी बनाकर रख सकते हो। तो अब हम चाय वाले पैन में थोड़ा सा बस पानी डाल देंगे और अब हम इसमें 2.5 कप दूध डाल देंगे। हम यहाँ पर 2 कप चाय बना रहे हैं, तो उसके लिए हम 2.5 कप दूध का यूज करेंगे और दूध को हम सिंपली बॉईल कर लेंगे। ये लीजिए, हमारा दूध बॉईल हो चुका है। तो अब हम इसमें चाय पत्ती डाल देंगे। हमने यहाँ पर 2 चम्मच चाय पत्ती यूज की है। आपका चाय पत्ती डालना उस पर डिपेंड करता है कि आप कौन सा ब्रांड यूज कर रहे हो। अगर ज्यादा स्ट्रॉन्ग है तो 1 ही चम्मच यूज करें और साथ ही हम वो मसाला डाल देंगे जो हमने तैयार किया था। अभी हमें इसको अच्छे से बॉईल कर लेना है। कम से कम हम इसको 4 से 5 बार बॉईल कर लेंगे ताकि इसमें अच्छा सा कलर आ जाए और मसाले का फ्लेवर भी अच्छे से मिक्स हो जाए। अभी सर्दियों के मौसम में ये चाय बहुत ही बेनिफिट वाली होगी और आपको खांसी और जुकाम से भी बचाएगी, क्योंकि हमने इसमें वही मसाले यूज किए हैं जो सेहत के लिए अच्छे होते हैं, सर्दी जुकाम से भी हमें दूर रखते हैं। और जैसा कि आप देख रहे हो, कलर भी चाय का अच्छा आया है। ये देखिए, चाय हमारी अच्छे से बॉईल हो रही है। तो हमें थोड़ी सी देर चाय को और पकाना है। 2 मिनट में ये हमारी चाय बनकर तैयार हो जाएगी। तो अब हम इसमें 2 टेबलस्पून चीनी डाल देंगे। मीठा आप अपने हिसाब से कम या ज्यादा भी कर सकते हो। इसे 2 बार फिर से अच्छे से बॉईल कर लेंगे ताकि चीनी भी अच्छे से घुल जाए। तब तक ये चाय तैयार होती है। आप वीडियो को फटाफट से लाइक कर दीजिए और अगर अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दीजिए। और ये लीजिए, चाय अब हमारी तैयार है। तो चाय का असली मजा तो कुल्हड़ में ही है। तो अब हम इसको गर्मा गर्म कुल्हड़ में सर्व करेंगे। तो अगर आपको ये चाय बनाने का तरीका पसंद आया हो तो मुझे वीडियो के नीचे प्यार से कमेंट जरूर कर देना। तो सर्दियों में आप इस गर्मा गर्म चाय को ट्राई कीजिए और मैं मिलूंगी आपसे नेक्स्ट वीडियो में अपनी मम्मी की नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय। जय हिंद, जय भारत।